अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मंसूर टीवी 103 में खुशामदीद। आज हम रिपेयर करने वाले हैं ये क्यू मोबाइल का पुराना मॉडल है N222। ये नोकिया में कॉपी है। तो इसका मसला ये है कि ये इसमें बैटरी कनेक्टर नहीं है और कस्टमर बोल रहा था कि इसके ना कुछ बटन नहीं काम कर रहे, ऑटो बटन काम कर रहे हैं। इसका बटन कीपैड का भी प्रॉब्लम है और ये बैटरी कनेक्टर भी हमने चेंज करना है। ये आप देख सकते हैं बैटरी कनेक्टर है ही नहीं, तो इसकी हमने रिपेयर करनी है आज। मैंने कहा रिपेयर तो करना है, चलो इसकी वीडियो बनाई जाए, आप लोगों के साथ शेयर की जाए कि कैसे रिपेयर होता है, इसमें जो भी फॉल्ट है कैसे दूर किया जाता है। चलें दोस्तों, इसको खोलते हैं, खोलकर फिर जो भी इसका मसला है इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ से ना हमने सिर्फ हमें चाहिए ये वाला नीचे वाला हिस्सा। यहाँ से हम इसको एलसीडी को निकालेंगे। ये देखें, इसका जो जैक है यहाँ से हम उसको रिमूव करेंगे। तो ये हमने निकाल लिया। ये हमें चाहिए सिर्फ इसका बैटरी कनेक्टर लगाने के लिए। ये भी हमने इसको रिमूव कर दिया। तो यहाँ से ये देख सकते हैं आप, इसका बैटरी कनेक्टर वाला हिस्सा यहाँ पर हम लगाएंगे इसे। ये हमारे पास 200 नया बैटरी कनेक्टर है, तो ये लगाते हैं हम। पहले लगाने से पहले ना हम इसको इसके पॉइंटों को थोड़ा थोड़ा सोल्ड कर देते हैं फिर, क्योंकि इसका मकसद ये है कि भाई लगाने में आसानी होती है। ये पकड़ अच्छी तरीके से कर लेता है। तो यहाँ पर भी हम इसको रीशोल्ड करते हैं। तो अब इसको लगाते हैं दोस्तों। ये काविया की मदद से भी लगाया जाता है, हीट गन की मदद से भी लगा लेंगे, जैसे आप मुनासिब समझे। लेकिन मैं तो अब इसको ना काविया की मदद से लगाऊंगा। लेन देख लें दोस्तों, ये हमने लगा दिया इसको। बैटरी कनेक्टर बिल्कुल अच्छे से लग गया है। इसके सारे पॉइंट ये सोल्ड कर दिए हमने। तो दोस्तों ये बैटरी कनेक्टर हमने लगा लिया, तो इसको आप बंद करते हैं। बंद करके ना इसका चेक करते हैं, इसको चलाकर। यहाँ से इसको पहले निकालते हैं, क्योंकि ये एलसीडी वगैरह का जैक लगाना है हमने। तो ये स्पीकर वाला स्टिप है। तो ये दोस्तों हमने लगा दिया। तो अब इसको ना ऑन करके चेक करते हैं सप्लाई के ऊपर कि कौन कौन से इसके बटन काम नहीं कर रहे। ये इसको हमने सप्लाई पे लगाया, तो इसको ऑन करके चेक करते हैं। बटन तो इसके सारे 200 काम कर रहे हैं। बिल्कुल बेहतरीन काम कर रहे हैं बटन इसके। चलें दोस्तों, इसको बंद करते हैं। बंद करके इसको बैटरी डालकर चेक करते हैं ये चार्जिंग का। ये इसके ऊपर इसकी वाली केसिंग। ये इसको ना बंद कर लिया दोस्तों। जो इसका बैटरी कनेक्टर लगाया था, इसको ना बैटरी डाल करना एक बार मरतबा ऑन करके चेक करते हैं।
ये देख लें दोस्तों, ये ऑन हो गया, बैटरी लो, शट डाउन।